Hello, good morning. Welcome to my channel BR Computer. Today आज आम गोटे SSD अपग्रेड करवार अच्छे गीगाबाइट्र जेनटा मोर लैपटॉप अच्छे ओके टोटाली मुझे ऑलरेडी खुली खुला दे सारे न तो अपग्रेड करवार अच्छे नॉर्मल हार्ड डिस्क मोर लगी 1 TB बट आमको जेहेतु SSD लगाबार अच्छे परफॉर्मेंस बेटर पामा आम कहीं मोर पाखे i5 प्रोसेसर अच्छे लैपटॉप तो मुझे चाहूँ नॉर्मल हार्ड डिस्क लगी मोर तमें जेन तार यूटिलाइज होवार कथा प्रॉपर यूटिलाइज हो काम कले माने लैक नहीं रहार कथा स्पीड अफ काम जेनटा कि टाइम सेविंग हवा तो से लगी आज SSD अपग्रेड करवा चाहूँचे तो लेट्स स्टार्ट और बोले वीडियो तो देखमा चेष्टा करमी देवार लगे बट फोटोज शेयर करदमा ओके।